जो शूटिंग करते हैं, ब्रीथिंग में कभी प्रॉब्लम आती है जुकाम की वजह से, तो आप इस तरीके से सांस ले सकते हैं। ये एक बेस्ट तरीका है ब्रीथ लेने का। ये इन्होंने 10.8 मारा है। लेकिन इनकी गलती है, ये चेन नहीं लग रही है, तो ये बॉडी इनकी आगे पीछे बॉडी होती है।